लगातार कई दिनों के बारिश के बाद आज मौसम खुल गया है। पटना सहित आसपास के क्षेत्रों में आज सुबह लगभग 8 बजे के बाद धूप निकल आया है। मौसम देखिए बिल्कुल साफ है और सोमवार का दिन है, लोगों को ऑफिस जाना है। ऐसे में मौसम का ये सबसे बड़ा सौगात माना जा रहा है। जलस्तर में लगातार कमी आ रही है। रात में ही हम आपको सड़क पर निकलकर दिखाए थे कि किस तरह से जलस्तर घटना शुरू हुआ है बारिश रुकने के बाद। अगर इसी तरह से मौसम खुला रहा यानी बारिश रुकी रही तो पटना वासियों या पटना के आसपास के क्षेत्र के लोगों को बाढ़ जैसे सिचुएशन से निजात मिलेगा। तो ये आप सभी के लिए एक खुशी भरा खबर है। ये खुशखबरी है कि पटना और आसपास के क्षेत्र में या कहें कि बिहार के हर क्षेत्र में बरसात अभी रुकी हुई है। मौसम सुबह खिला है और सोमवार का दिन है, ऐसे में लोगों को ऑफिस जाना है, तो मौसम का ये सौगात समझा जाए। आगे फिर जुड़ेंगे आपके साथ नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।